स्टेशन के बीच ट्रैक पर बम विस्फोट किया। इससे ट्रैक क्षतिग्रस्त हो गया। विस्फोट के बाद रेलवे ने तुरंत धनबाद और गया के बीच रेल परिचालन रोक दिया। ये घटना रात करीब 1:30 बजे घटी। संयोग से जानमाल का नुकसान नहीं हुआ। विस्फोट की चपेट में ट्रेन के आने से नुकसान हो सकता था। रेल परिचालन बाधित हुए। सिहावड़ा और नई दिल्ली की तरफ जाने वाली कई ट्रेनें झारखंड बिहार के विभिन्न स्टेशनों पर खड़ी है। रेलवे पहले से अलर्ट में नक्सलियों के बल के कारण रेलवे अलर्ट मोड में है। गति को नियंत्रित कर ट्रेनों का परिचालन करने का निर्देश दिया गया था। इसके साथ ही विशेष सतर्कता बरती जा रही थी। शायद यही कारण है कि विस्फोट से ट्रेन को नुकसान नहीं हुआ। रेलवे के अधिकारी और कर्मचारी घटनास्थल पर पहुंच गए हैं। ट्रैक मरम्मत का काम चल रहा है। प्रशांत बोस की गिरफ्तारी के विरोध में झारखंड बिहार पर नक्सलियों ने 27 जनवरी को झारखंड बिहार का आह्वान किया है। ये भाजपा पोलिट ब्यूरो सदस्य प्रशांत बोस और नक्सली प्रति शीला मराठी की गिरफ्तारी के विरोध में बुलाई गई है। इसी दौरान नक्सलियों ने चिचाके और चाय विवाद के बीच विस्फोट किया। विस्फोट के बाद नक्सलियों ने घटनास्थल पर पोस्टर भी छोड़ा है। इसमें प्रतिरोध दिवस को सफल बनाने की बात कही गई है। प्रतिरोध दिवस में नक्सलियों ने हिंसा प्रशांत बोस और उनकी पत्नी शीला मराठी की गिरफ्तारी का विरोध और जेल में इलाज की मांग को लेकर नक्सलियों ने झारखंड बिहार बंद से पहले 21 से